उधर उन्नाव से लेकर प्रयागराज और अब बांदा तक की जनता का सब्र जवाब दे रहा है। सड़कें जब अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाती हैं तो लोग विरोध के रास्ते खुद बनाते। बांदा के अंदर ऐसे ही अनोखा प्रदर्शन देखने को मिला और जानकारी है कि इसकी तस्वीरें सोशल मीडिया के ऊपर काफी तेजी के साथ फैले। टूटी बिलखती सड़कों को लेकर ग्रामीण आक्रोश कर रहे हैं। यूपी के बांदा जिले में एक अनोखा प्रदर्शन चर्चा में है। बांदा बबेरू रोड पर मुरवल गांव के पास सड़क की हालत इतनी खस्ताहाल है कि ग्रामीणों का धैर्य जवाब दे गया है। सड़क पर हाथ हाथ भर के गड्ढे जिनमें बरसात का पानी भरा और इनके कारण रोज हादसे। लोगों ने कई बार शिकायत की लेकिन विभाग की ओर से सिर्फ खाना पूर्ति होती रही। गड्ढे जस के तस बने रहे, हादसे रोज होते रहे और अफसरों की गाड़ी बिना रुके किसी तरह निकलती रही। ठीक इसी लापरवाही के खिलाफ बुंदेलखंड इंसाफ सेना के पदाधिकारियों ने ऐसा कदम उठाया जिसे देखकर हर कोई सोच में पड़ गया। सड़क के गहरे गड्ढों में ग्रामीणों ने पपीते और आम के पौधे रोप दिए। कहीं पेड़ की टहनी गड़ी है तो कहीं पूरा पौधा झूल रहा है। देखने में यह दृश्य किसी खेत का नहीं बल्कि सड़क का है और यही इस विरोध की असली ताकत है। संदेश साफ है, अगर विभाग सड़क नहीं बनाएगा तो हम सड़क को पौधों से ही काटा हुआ मान लेंगे। वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। कई लोग इसे व्यंग तो कई सीधे अफसरों की नाकामी बता रहे हैं। ग्रामीणों की पीड़ा भी बड़ी है। कहते हैं कि इस रास्ते से रोज स्कूली बच्चे, एम्बुलेंस और आम लोग गुजरते हैं। गड्ढों की वजह से गाड़ियां पलट जाती है और कई लोग घायल हुए हैं लेकिन कोई संजीदगी नहीं दिखी। बुंदेलखंड इंसाफ सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष खुद इस विरोध में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूरे प्रदेश को गड्ढा मुक्त करने का दावा किया था लेकिन जमीनी हकीकत बिल्कुल उलट है। उन्होंने बताया कि सड़क से विधायक, सांसद, जिला पंचायत अध्यक्ष, एसडीएम और कई बड़े अधिकारी रोज गुजरते हैं लेकिन किसी को ये गड्ढे नजर नहीं आते। नौमानी का कहना है कि सड़क की हालत ऐसी है कि एम्बुलेंस तक फंस जाती है। अगर किसी मरीज की जान बचानी हो तो पहले गड्ढों से जूझना पड़ता है। ये सिर्फ खराब सड़क नहीं, ये व्यवस्था की सुस्ती और लोगों की मजबूरी की एक तस्वीर है। जी, जिस तरीके से जो आपने एक सवाल किया, एक बड़ा सवाल है। अभी आज से 3 से 4 दिन पहले जब मैं उस रास्ते से निकल रहा था, बांदा बबेरू मार्ग का मुरवल वाला इलाका है जो एक मुख्य चौराहा है, वहां पर तकरीबन मैंने देखा कि बड़े बड़े गड्ढे थे। फिर मैंने वहां पे आपस में लोगों से मैंने बातचीत की तो उन लोगों ने ये कहा कि यहाँ तकरीबन 6 से 7 महीने से बड़े बड़े गड्ढे हैं और हम लोगों ने प्रशासन को और संबंधित विभाग के अधिकारियों को हमने लिखा पढ़ी करके हमने एप्लीकेशन भी दी लेकिन आज तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। जैसे मुझे पता चला तो मैं और बुंदेलखंड इंसाफ सेना के पदाधिकारी कार्यकर्ता वहां पे तत्काल मौके पे जाकर के हम लोगों ने बहुत ही अनोखे अंदाज में, ताकि प्रशासन जाग सके, हम लोगों ने पपीते और आम के पेड़ वहां पर लगाने का कार्य किया ताकि प्रशासन जाग सके। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि जिस तरीके से प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का जो एक मिशन है, गड्ढा मुक्त मिशन, वो पूरे तौर पर फेल है और जो भी संबंधित विभाग के अधिकारी है वो गड्ढा मुक्त के नाम पे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार किया जा रहा है लेकिन फिर भी शासन और प्रशासन और सरकार के लोग खामोश है। प्रदर्शन और वायरल वीडियो के बाद प्रशासन भी हरकत में आया। बांदा के अपर जिलाधिकारी ने कहा कि पीडब्ल्यूडी विभाग को तत्काल जांच और मरम्मत के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। उन्होंने आश्वासन दिया कि जहां भी सड़क क्षतिग्रस्त है उसे तुरंत दुरुस्त कराया जाएगा लेकिन ग्रामीणों का कहना है कि ऐसे आश्वासन उन्हें कई बार मिल चुके हैं और हर बार कागज पर ही कार्रवाई होती है, जमीन पर नहीं। इस संबंध में एक वीडियो प्राप्त हुआ है जिसमें कुछ लोगों के द्वारा जो आप बता रहे हैं वो किया गया है। इस संबंध में एक्सिन पीडब्ल्यूडी को तत्काल मौके पर जाकर जांच करने के निर्देश दिए गए हैं और कहीं सड़क खराब है तो तत्काल उसे दुरुस्त कराएं जिससे कि किसी को वातावरण में और जनमानस को इसमें दिक्कत ना हो। ग्रामीणों का ये शांत लेकिन चुपता हुआ विरोध बताता है कि अब सड़क के गड्ढे न सिर्फ परेशानी है बल्कि आंदोलन का कारण बन चुके। लोगों ने साफ कह दिया है कि यदि सड़कें गड्ढा मुक्त नहीं की गई तो प्रदर्शन बड़ा होगा। ग्रामीणों का दर्द ये भी है कि सड़क से निकलते हुए लोग रोज घायल होते हैं। कई बार बाइक सवार गिर जाते हैं, पानी भरे गड्ढों में गाड़ी फिसल जाती है और छोटे बच्चों को स्कूल जाते समय डर लगता है। बड़ी गहराई वाले गड्ढे किसी भी वक्त बड़ा हादसा करा सकते हैं। अनोखा विरोध, वायरल वीडियो और बढ़ता जन दबाव, इन सब ने मिलकर प्रशासन को जवाब देने पर मजबूर किया है। सवाल ये उठ रहा है कि क्या ये मरम्मत वाकई होगी या ये सड़क सच में गड्ढा मुक्त बनेगी या
फिर विरोध के पौधे सूख जाएंगे और गड्ढे जैसे थे वैसे ही रह जाएंगे। फिलहाल इतना तय है कि बांदा के इस विरोध ने पूरे प्रदेश में एक बहस छेड़ दी है। क्या जनता को अपनी सड़कों की मरम्मत करवाने के लिए इतना सब करना पड़ेगा? क्या गड्ढे में पौधे लगाना ही आखिरी जरिया है व्यवस्था को जगाने का? यूपी के बांदा में बुंदेलखंड इंसाफ सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष एएस नुमानी ने लोक निर्माण विभाग की पोल खोली है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने दिशा निर्देश दिए थे कि 15 नवंबर तक प्रदेश की सभी सड़कों को गड्ढा मुक्त किया जाएगा। फिलहाल गड्ढा मुक्त तो प्रदेश की सड़कें नहीं हो पाई, लेकिन गड्ढा युक्त सड़कें आपको हर जगह दिख सकती हैं। बांदा से बबेरू जाते समय एक बीच में गांव पड़ता है मुरवल। उस मुरवल गांव में जब बुंदेलखंड इंसाफ सेना के पदाधिकारी वहां पहुंचे तो मुख्य चौराहे पर इतने बड़े बड़े गड्ढे थे कि उन गड्ढों से आए दिन कोई न कोई हादसा होता रहता है। हालांकि वहां के पदाधिकारियों ने सड़क पर ही पौधारोपण किया, चाहे वो पेड़ आपका अमरूद का हो, पपीता का हो या केला का पेड़ हो। उन लोगों ने जब सड़क पर पौधारोपण किया तब जिला अधिकारी के कान में जू रेंगी। तत्काल मौके पर जाकर वहां का मुआयना कराया गया और रातों ही रात वहां काम चालू हो गया। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर बुंदेलखंड इंसाफ सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सड़कों पर कार्रवाई कराते हुए भ्रष्टाचार की पोल खोलते हुए एक बड़ा मुद्दा सामने पेश किया है। अब देखना यह है कि बुंदेलखंड इंसाफ सेना का अगला कदम क्या होगा। फिलहाल बांदा में अभी भी बहुत सी ऐसी सड़कें हैं जो गड्ढा युक्त है, गड्ढा मुक्त अभी भी नहीं हो पाई। तो कहीं ना कहीं लोक निर्माण विभाग का घोर भ्रष्टाचार आगे अभी आपको देखने को और मिल सकता है। कैमरा पर्सन जितेंद्र द्विवेदी के साथ अरविंद सिंह गौतम, टीवी 100 न्यूज, बांदा। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। छोटी बड़ी हर खबर आपको टीवी 100 पे मिलेगी। बने रहे टीवी 100 के साथ। नमस्कार।